वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक एक्सप्लोर वर्ल्ड। आज ये महिंद्रा गस्तो है, गस्तो गाड़ी। इसका टाइमिंग सेंस से आवाज़ निकल रहा है, तो ये आवाज़, इसका आवाज़ सुनाता हूँ मैं आपको स्टेप करके। तो ये है आपका इंजन का साउंड, इसे टाइमिंग का साउंड आ रहा है। तो ये इसे कैसे एडजस्ट करते हैं मैं इसको सुनाता हूँ। तो इसे टाइमिंग एडजस्ट करने के लिए इसको खोलना पड़ेगा। ये एडजस्टिंग होता है, इसको ड्राइवर की मदद से खोल देता हूँ। सुन सकते हैं आवाज़ इसे एडजस्ट करने के लिए इधर में आपका टेंशनर रहता है, इधर में रबर का कैप लगा हुआ होता है। तो इसे खोल लेता हूँ। इसे रबर का कैप खोल लेता हूँ। ये मैंने रबर का कैप खोल लिया और उधर में स्क्रू ड्राइवर लगाने के लिए खच्चा रहता है, वो खच्चा। तो इसको हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको हम एंटी क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स क्या होता है, ये चलते चलते सेंस लूज हो जाता है, तो तब ये आवाज़ करने के शुरू हो जाता है। और कभी ये टेंशन ख़राब होने से भी आवाज़ करते हैं। तो इसे हम टाइट कर लेते हैं। तो इसे टाइट करने के लिए स्क्रू ड्राइवर लगा के इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। ये इसे करके एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, ये टाइट हो जाएगा। तो हो गया ये फ्रेंड्स। ये कैप लगा के, उसका होल का कैप लगा के मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। ये कैप लगा लेता हूँ मैं इधर में। तो फ्रेंड्स मैंने कैप लगा लिया। तो आइए अभी इसे स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाता हूँ। देखिए आवाज़ कितना अच्छा होगी। तो अभी कट का साउंड तो अभी आप इसे कभी आपका टाइमिंग से यूज हो जाए तो आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, तो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लेकिन मेरे ऐसे वीडियो अब तक पहुँचते रहते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद।